दोस्तों आज के वीडियो में हमारे पास है स्विफ्ट में कस्टमर का कंप्लेंट है। ये गाड़ी वाइट स्मोक दे रही है और गाड़ी से नॉकिंग साउंड आ रहा है, टक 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 का आवाज़, एक ज़्यादा साउंड बन रहा है। तो देखते हैं, व्हीकल को हमने स्टार्ट किया है और आप यहीं से सुन सकते हैं कि एक व्हीकल में एक अलग से एक टकटकाहट की आवाज़ आ रही है, एक नॉकिंग साउंड है। अभी हम इंजन के करीब जाएंगे तो ये आवाज़ बिल्कुल बहुत ज़्यादा है, आप देख सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा ये आवाज़ आ रही है, टक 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 टक। इसी तरफ से ये आवाज़ ज़्यादा भी हमें लग रही है। व्हीकल भी हमारा स्मोक दे रहा है। पीछे की तरफ हम देखेंगे तो व्हीकल में देखेंगे आप, तो हम एक्सेलरेट कर रहे हैं तो वाइट स्मोक भी इसमें आ रहा है। तो ये दोनों चीज़ें हैं, वाइट स्मोक है, नॉकिंग साउंड है। तो देखेंगे इस वीडियो में इस प्रॉब्लम को और सॉल्व करेंगे। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अस्सलामुअलैकुम, आदाब, वेलकम टू कारनामा। दोस्तों मैं सलीम खान इस्तकबाल करता हूं आपका हमारे यूट्यूब चैनल कारनामा पर। तो चलिए दोस्तों, व्हीकल को हम सबसे पहले, जैसे कि ये नॉकिंग साउंड आ रहा है, तो जो हमारा एक्सपीरियंस है कि इसमें जो हमारी बेरिंग है, जो हमारी क्रेन की तरफ से हमें आवाज़ आ रही है, तो इसके लिए हम इसका नीचे से सबसे पहले चैम्बर खोलेंगे और इसकी नीचे क्रैंक को डायग्नोस करेंगे। तो यहाँ पर हम इसका ऑयल हमने ड्रेन कर लिया है। ऑयल ड्रेन करने के बाद हमें इसका चैम्बर खोलेंगे। इस प्रोसेस को मैं फास्ट फॉरवर्ड कर रहा हूँ आपका समय बचाने के लिए। तो इसके लिए देखिए, हमने ये सारे इसके बोल्ट खोल लेंगे और सावधानी से हम निकाल लेंगे। चैम्बर को निकालने के बाद नीचे से हम क्रैंक शाफ्ट को निकालने की मतलब देख लेंगे। तो यहाँ पर देखेंगे ऑयल इसका काफ़ी गंदा हो चुका है, बहुत इसके अंदर डिपॉज़िट से हैं, कार्बन डिपॉज़िट बहुत सारा है। तो दोस्तों हमने नीचे से देखा इसका जो क्रेन है उसमें प्रॉब्लम है। तो हम इसका पूरा इंजन को डिसमेंटल कर लेंगे, इंजन को बाहर निकाल लेंगे। इसके इंजन को हमने बाहर निकाल लिया है, आप देखेंगे पूरे इंजन को हमने एज इट इज़ निकाल लिया है। यहाँ पर हम इसका टर्बो निकालेंगे, वन बाय वन चीज़ों को डिसअसेंबल करेंगे और इसकी क्रैंक को निकालेंगे, क्रैंक को डायग्नोस करेंगे कि कहाँ पर इशू है। तो इसका हमने हेड भी अलग कर लिया है और अभी देखेंगे हमने ये नीचे से जो चैम्बर हटा कर हमने इसका टाइमिंग केस भी हटा लिया है। टाइमिंग चेन, टाइमिंग ब्लेड, टेंशनर, सब हम इसका इंजन के टाइमिंग को पहले लॉक कर लेंगे, क्योंकि व्हीकल हमारा स्टार्ट है। तो टाइमिंग हमने इसकी दोनों क्रैंक और क्रैम साइड से लॉक कर ली है। लॉक करने के बाद इसकी सारी चीज़ों को हम एक के बाद एक निकाल लेंगे, खोल लेंगे, ओपन कर लेंगे। तो यहाँ पर टाइमिंग चेन हमने निकाल ली है, टर्बो इसका हम निकाल चुके हैं। ये इसका हम लोग नीचे क्रैंक कवर, क्रैंक केस जो है वो हटा लेंगे और यहाँ क्रैंक शाफ्ट के हमने बोल्ट ओपन कर लिए हैं और एक एक करके ये इसके जो बेरिंग है, जो पीसेस हैं, उनको हम लोग निकाल लेंगे। सारे पीसेस को निकालने के बाद हम इसकी क्रैंक को बाहर निकालते हैं। क्रैंक निकलने में थोड़ी सी प्रॉब्लम है, तो इसके सारे कनेक्टिंग्स को हम लोग थोड़ा सा इनसे दूर करके, अलग करके हम इसकी क्रैंक को निकाल रहे हैं। ये दोस्तों क्रैंक शाफ्ट हमारी बाहर आ चुकी है और ये देखेंगे जो हमारा कनेक्टिंग रॉड है उसके पीस पे देखेंगे आप, ये फ्रिक्शन हो चुका है, ये कट चुका है। और इसी तरह से दूसरा सिलेंडर को देखेंगे तो उसमें इतना फ्रिक्शन नहीं है, इतनी घिसावट नहीं है। तीसरा सिलेंडर में भी एज सच नॉर्मल ही हमें इसके जो कनेक्टिंग रॉड पीसेस हैं, कनेक्टिंग बेरिंग है, वो सही मिल रहे हैं। सिर्फ पहला सिलेंडर है जिसमें बहुत सारा वियर एंड टियर है, बहुत सारी घिसावट है। इसी तरह से हम क्रैंक को भी डायग्नोस करेंगे। तो क्रैंक शाफ्ट में भी आप देखेंगे जो कनेक्टिंग रॉड वाला पीस है, जो कनेक्टिंग रॉड जिस पर हमारी पहली लगी हुई है, वो पूरा वियर एंड टियर हो चुका है, उसमें घिसावट आ चुकी है। तो इस तरह की प्रॉब्लम सही ऑयल ना मिलने से या हमारे ऑयल की क्वालिटी के ख़राब होने की वजह से ये चीज़ें होती है, आप देखेंगे। बाकी हमारे जो मेन बेरिंग और कनेक्टिंग बेरिंग के जो पीसेस हैं वो ऑलमोस्ट सही है। जो हमारा पहला सिलेंडर है, जो पहला कनेक्टिंग रॉड है, उसी में प्रॉब्लम है और यही हमारा जो साउंड क्रिएट कर रहा था, वियर एंड टियर की वजह से जो उसमें
प्ले आ जाती है, जो गैप आ जाती है, उसकी वजह से ये नॉइज़ वाला साउंड बन रहा था। और जो स्मोक है, क्योंकि कंप्रेशन सही नहीं होने की वजह से वो हमारा जो डीज़ल उसके अंदर इंजेक्ट हो रहा था वो प्रॉपर बर्न नहीं हो रहा था, जिसकी वजह से वाइट स्मोक हमें मिल रहा था। तो दोस्तों इस तरह से हमने ये चीज़ों को डायग्नोस करा। अभी आप देखेंगे ये जो फर्स्ट सिलेंडर है, तो इसके लिए हमें इस क्रैंकशाफ्ट को ग्राइंडिंग पर, लेथ मशीन पर, जो लेथ का काम होता है वहाँ पर उसे भेजना होगा। तो ये हमारे यहाँ से काफ़ी दूर होता है, तो हमें इसे भेज देंगे। हमने इसका हेड भी खोल लिया, इसे भी प्रॉपर क्लीनिंग कर लेंगे। बाकी हमारे फेसिंग वगैरह में कोई इशू नहीं है। ये क्रैंकशाफ्ट है, इन्हें भी अच्छी तरह से क्लीनिंग कर लेंगे। ऑयल डिपॉजिट से उन सब ऑयल डिपॉजिट्स को हम लोग हटा लेंगे। तो क्रैंकशाफ्ट को ग्राइंड होने के बाद जो इसके पीसेस हैं वो नए पीसेस हमें डालना होंगे। क्रैंक ग्राइंड होंगी तो ओवर साइज़ के पीस हमें लगेंगे, जो कनेक्टिंग रॉड के पीसेस है, जो मेन के जो पीसेस हैं, मेन बिगिन जिन्हें हम बोलते हैं मेन बेरिंग और कनेक्टिंग रॉड बेरिंग, तो ये बेरिंग्स हमें नए फिट करना होगा। तो इसे प्रॉपर क्लीनिंग करके हम इसे ग्राइंडिंग के लिए भेज देंगे। आप ये देखेंगे ग्राइंडिंग से ये चीज़ होके आ चुकी है और ये बिल्कुल देखेंगे आप, इसमें नए पीसेस भी हमने लगा दिए हैं। कनेक्टिंग रॉड में नए पीसेस लग चुके हैं, ग्राइंडिंग हमारी प्रॉपर हो चुकी है। और अब हम इसे रीअसेंबल करेंगे। ये हमारे चारों कनेक्टिंग रॉड में नए बेरिंग्स लग चुके हैं। तो इन चीज़ों को बराबर लुब्रिकेशन करके हम लोग फिट करेंगे। इधर हमारा जो क्रैंककेस है उसकी क्लीनिंग हमारी चल रही है प्रॉपर। इससे जितने भी पुराना गैस्केट और जो सीलेंट लगा हुआ है उसे हम क्लीन कर लेंगे, क्योंकि अब हम नया सीलेंट लगाएंगे ताकि किसी तरह का कोई लीकेज ना रहे और किसी तरह का कोई रेसिडुअल अंदर रह ना जाए जो हमारे ऑयल के फ़्लो को ब्लॉक करे। तो यहाँ पर हम हेड को तैयार कर रहे हैं। यहाँ पर हम हमारी HLA जो हाइड्रोलिक रॉकर है उन्हें लगा रहे हैं। ये हमने कैम को लॉक कर रखा था, इसी तरह से लॉक करके हमने इसको पूरा क्लीन कर लिया। आप देखेंगे पहले ये किस तरह से इसमें सारा ऑयल डिपॉजिट था, हमने इसको क्लीनिंग कर लिया है। और सारी चीज़ें असेंबल करके फिट करने के बाद हमने इंजन को वापस गाड़ी पर बांध दिया है। आप देखेंगे पूरी फिटिंग एज़ इट इज़ जैसी पहले थी वैसी हम लोगों ने। तो यहाँ पर हमने जो हमारा इंजन है उसको अभी फिट कर लिया है। कुछ इलेक्ट्रिक वायरिंग्स लगाना बाकी है। अभी हम इसमें कूलेंट का जो पानी होता है, अभी हम इसमें सिंपल पानी ही डालेंगे। पानी डालने के बाद सारी चीज़ें हम इसके इंजेक्टर के कपलर लगा देंगे और पानी को पूरा फिल करने के बाद गाड़ी को कुछ चलाने के बाद भी पानी हम देखेंगे, ताकि पानी पहले जब पूरा अंदर वाटर लाइंस में फिल हो जाए उसके बाद अगर और बचा हो तो हम पानी को लगा देंगे। यहाँ पर इंटरकूलर, इसका रेडिएटर वगैरह हमने सब कुछ फिट कर दिया है और इसका ऊपर डस्ट कवर भी हमने लगा दिया है। तो ऑलमोस्ट हमारी जो फिटिंग है वो कंप्लीट हो चुकी है। तो व्हीकल की तरफ चलेंगे और व्हीकल को स्टार्ट करेंगे और देखेंगे कि जो प्रॉब्लम के लिए हमने सॉल्यूशन किया है वो हमारा सॉल्यूशन सक्सेसफुल हुआ है या नहीं। तो वैसे तो प्रॉब्लम हमें मिल ही गई है, तो चलिए व्हीकल को स्टार्ट करते हैं। ये व्हीकल को हमने स्टार्ट किया और हमारा व्हीकल स्मूथली स्टार्ट हो गया है। स्मूथ है, किसी तरह का कोई मिसिंग नहीं है, पहले भी नहीं था, बट पहले एक नॉकिंग का साउंड था। अभी आप देखेंगे हम व्हीकल को एक्सीलरेट कर रहे हैं तब भी हमें कोई साउंड नहीं है। जो हमारा इंजन का एक नॉर्मल साउंड होता है वही साउंड हमें मिल रहा है। तो जो नॉकिंग की, जो क्रैंक बेरिंग की वजह से, जो कनेक्टिंग रॉड के बेरिंग की वजह से जो साउंड था, नॉकिंग साउंड था, वो साउंड हमारा चला गया है और हमारा इंजन स्मूथ हो गया है। जैसा कि एक डीजल इंजन, स्विफ्ट का डीजल इंजन साउंड करता है, उस तरह का हमें साउंड ओरिजिनल मिल गया है। नॉकिंग साउंड हमारा चला गया। व्हीकल को हम लोग एक्सीलरेट करके देखेंगे धुएं का भी, कि जो वाइट स्मोक बन रहा था, जो वीक कंप्रेशन हो रहा था हमारे सिलेंडर में, वो हमारा सिलेंडर का वीक कंप्रेशन सही हुआ कि नहीं। तो यहाँ पर हम व्हीकल को एक्सेलरेट करेंगे और अभी हम ये एक्सेलरेट कर रहे हैं। अब देखेंगे हमने एक्सेलरेट किया तो इसमें थोड़ा सा ब्लैक स्मोक आया, क्योंकि स्मोक जो पहले से जमा हुआ था वो निकला। वाइट स्मोक हमारा नहीं आ रहा है, यानी जो अनबर्न फ्यूल है वो कंडीशन हमारी नहीं है और हमारा नॉकिंग साउंड भी
चला गया। तो दोस्तों उम्मीद है वीडियो में आपको पसंद आया होगा। इसका जो सॉल्यूशन जो हमने डायग्नोसिस किया, मेन पर्पस हमारा वीडियो में डायग्नोसिस दिखाने का है। ओपनिंग फिटिंग तो आप लोगों को समझ में आती है, और एक कस्टमर को भी, एक व्यूअर को भी, कि किस तरह से हमारी गाड़ी में अगर ये नॉकिंग का साउंड है तो क्या इशू हो सकता है। तो उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने कलीग से, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।